स्पार्क प्लग ओपन करने वाला जो काम था वो हमने स्टार्ट कर दिया है। स्पार्क प्लग की कंडीशन आप चेक कर सकते हैं, ये बिल्कुल फारिग हो चुके हैं और गाड़ी जो है वो भी 1 लाख चली हुई है। अभी ये दूसरे नंबर का स्पार्क प्लग भी हमारे पास आ चुका है और इसकी कंडीशन। अस्सलामुअलैकुम, कैसे सब लोग खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? आई होप सो ठीक ठाक और खैर से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो आज को टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक हमारा होने वाला जी होंडा सिविक RS टर्बो 2017 मॉडल गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी के हम क्या काम कर रहे हैं, गाड़ी हमारे पास आई है इंजन की नॉकिंग प्रॉब्लम के लिए। तो गाड़ी को करते हैं डायग्नोज के देखते हैं कि इंजन जो है वो क्यों नॉकिंग कर रहा है और गाड़ी की परफॉर्मेंस क्यों अच्छी नहीं है। तो कंप्लीट डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस और ब्लॉग जैसे जल्द आप तक पहुंचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं गाड़ी के ऊपर। गाड़ी को डायग्नोजिंग जो काम है सारे का सारा स्टार्ट करते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर। गाड़ी को हमने टेस्ट ड्राइव कर लिया है और गाड़ी की माइलेज मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि गाड़ी की जो माइलेज है वो इस टाइम कितनी है, क्योंकि गाड़ी जो है वो बहुत ज़्यादा नॉकिंग कर रही है और गाड़ी की परफॉर्मेंस जो है वो भी अच्छी नहीं है। गाड़ी आप चेक कर सकते हैं 1 लाख प्लस चली हुई है और होंडा के स्पार्क प्लग जो हैं वो वैसे भी 1 लाख किलोमीटर के ऊपर चेंज होते हैं। और अगर आपकी फ्यूल क्वालिटी अच्छी है तो 1 लाख किलोमीटर आराम से प्लग चलते हैं। अगर आपकी फ्यूल क्वालिटी अच्छी नहीं है तो स्पार्क प्लग आपको 1 लाख से पहले भी चेंज करने पड़ जाते हैं। गाड़ी को डायग्नोजिंग वाला जो काम हो सारा का सारा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके जो स्पार्क प्लग हैं उनको ओपन करते हैं और स्पार्क प्लग की कंडीशन चेक करते हैं कि स्पार्क प्लग की जो कंडीशन है वो कैसी है, क्योंकि नॉकिंग जो इंजन करता है वो मेन वाइज के कैसे कह सकते हैं कि दो ही कंडीशन होती हैं, या तो आपका फ्यूल अच्छा नहीं है और या आपके स्पार्क प्लग जो हैं वो अच्छे तरीके से स्पार्क कर नहीं रहे हैं। सिम्टम इन दो चीज़ों की वजह से ही करते हैं। अब मेन चीज़ जो होती है आजकल फ्यूल की क्वालिटी में बहुत ज़्यादा कंप्लेन आ रही है। अगर आपका फ्यूल अच्छा नहीं होगा तो गाड़ी का जो इंजन है वो आपको अच्छा परफॉर्म भी नहीं करेगा, गाड़ी भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देगी। मीन्स कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो काफ़ी ज़्यादा नॉक करेगा और गाड़ी का जो मतलब मिसिंग भी करेगी और एवरेज सही नहीं देगी और गाड़ी की पिक भी नहीं होगी। क्योंकि हम लोग मतलब दिन में काफ़ी ज़्यादा इस तरह की गाड़ियों की सिम्टम वाली चेक करते हैं। उदाहरण मतलब जहाँ भी आप फ्यूल डालते हैं कोशिश करें कि अच्छा फ्यूल डालें और हाई ऑक्टेन साथ में ज़रूर मिक्स करें, क्योंकि नॉर्मल फ्यूल जो है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आ रहा है। और इस गाड़ी के स्पार्क प्लग ओपन करने वाला जो काम था वो हमने स्टार्ट कर दिया है। इग्निशन कॉयल इसकी हमने ओपन कर ली है और इग्निशन कॉयल ओपन करने के बाद इसके जो स्पार्क प्लग हैं अभी उनको ओपन करते हैं और सारी की सारी कंडीशन जो है वो आपको भी दिखाते हैं। फाइनली स्पार्क प्लग जो है वो पहला वाला हमारे पास आ चुका है और इसकी कंडीशन भी आपके सामने ही है। ये बिल्कुल फारिग हो चुके हैं और स्पार्क प्लग जो है उनका स्पार्क भी अभी अच्छा नहीं है। स्पार्क प्लग जो है उनकी जो मतलब कंडीशन है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। अब ये दूसरा वाला प्लग हमारे पास आ चुका है और इसकी भी कंडीशन सेम टू सेम ही है। अब इनकी टिप जो है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब ब्लैक हो चुकी हैं। मतलब जब प्लग जो है वो स्पार्क सही नहीं करता है तो प्लग जो है ऊपर वाले साइड से टिप से वो ब्लैक होना शुरू हो जाता है। जैसे आपकी गाड़ी को स्पार्क करता है ऐसी स्पार्क के निशान आते हैं। अगर ऐसे स्पार्क के निशान नहीं है तो इट मीन्स कि स्पार्क प्लग बिल्कुल ठीक है। चारों के चारों स्पार्क प्लग हमने ओपन कर लिए हैं और इनकी कंडीशन मैं आपको साथ साथ दिखाता भी जा रहा हूँ, क्योंकि 1 लाख किलोमीटर के ऊपर ये स्पार्क प्लग की कंडीशन जो है वो चेंज होनी बनती है। इसीलिए हम इनको अभी चेंज भी करेंगे और जो कौन से वाले प्लग इसके अंदर हम डालेंगे वो भी मैं साथ साथ आपको दिखा भी दूंगा। अभी प्लग जो है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारे के सारे दिखाता हूँ कि प्लग के अंदर फ़र्क क्या है और इनकी कंडीशन कैसी है। अब ये ऊपर वाली साइड से जो टिप है प्लग की वो आप चेक कर सकते हैं। आपको ये इस पॉइंट के ऊपर निशान भी नज़र आ रहे हैं जो है ब्लैक कलर के निशान बने हुए हैं। अगर स्पार्क प्लग का जो स्पार्क है वो अच्छा होगा तो कभी भी प्लग जो है वो ऐसे ब्लैक नहीं होता है। चाहे आपके पास कोई भी गाड़ी है, वो होंडा है, टोयोटा है, सिटी है, सिविक है, कोई भी गाड़ी है, जब स्पार्क का जो स्पार्क प्लग का ऐसा स्पार्क ब्लैक होना शुरू हो जाए इट मीन्स के प्लग जो है वो आपके कमज़ोर हैं, आप उनको चेंज कर लें। क्योंकि स्पार्क प्लग जो है टर्बो इंजन के अंदर अच्छे होंगे तो गाड़ी आपको अच्छा परफॉर्म भी करेगी। स्पार्क प्लग जो थे वो मैंने चारों के चारों आपको दिखा दिए हैं। होंडा के 100% जेन्युइन स्पार्क प्लग ही पहले इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल थे और वही हम सेम टू सेम इसके अंदर दोबारा से इंस्टॉल करेंगे। वो सारी की सारी कंडीशन मैं आपको साथ साथ दिखाता भी जाऊँगा। प्लग्स हमारे ओपन हो चुके हैं हेड के अंदर, आप चेक भी कर सकते हैं। अभी आ चुके हैं न्यू प्लग। न्यू प्लग की कंडीशन आप देख लें। बॉक्स पैक हमारे पास प्लग जो हैं वो होंडा के बिल्कुल जेन्युइन प्लग हैं। कोई भी ये आफ्टर मार्केट या ये कोई बंदा नहीं कह सकता है चाइनीज़ हैं, ये हैं, वो है। ये 100% जेन्युइन स्पार्क प्लग हैं जो कंपनी होंडा की हमें देती है और सेम टू सेम हम वही पार्ट इस्तेमाल करते हैं गाड़ी के अंदर, ताकि अगर कंपनी में आप आ रहे हैं तो आपको जेन्युइन पार्ट ही लगा के दिया जाए, ना कि हम आफ्टर मार्केट या 2 नंबर पार्ट डाल के दें आपको। अब जो प्लग हैं उनको पैकिंग में से निकालते हैं और पैकिंग से निकाल के मैं आपको सारे के सारे स्पार्क प्लग दिखा भी देता हूँ। अब इनकी टिप आप चेक कर सकते हैं, ऊपर वाली साइड से बिल्कुल 100% है, बिल्कुल डन है। अभी चारों के चारों जो प्लग हैं उनको पैकिंग में से निकाल के मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि पहले वाले प्लग के अंदर क्या फ़र्क था, मैंने आपको पहले ही दिखा दिया है। अभी जो न्यू वाले स्पार्क प्लग हैं वो भी मैं आपको सारे के सारे दिखा देता हूँ साथ साथ।
कोशिश करें कि स्पार्क प्लग जो है एवरी 40,000 किलोमीटर के ऊपर इनको सर्विस करते रहें। अगर स्पार्क प्लग आपको फील हो कि आपका कमज़ोर है तो आप उनको चेंज ज़रूर करें, ना कि आप ऐसा रिस्क लें कि गाड़ी का जो इंजन है वो दोबारा आपका ख़राब हो जाए, क्योंकि प्लग अगर आपका ठीक नहीं होगा, फ्यूल आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो प्लग गाड़ी डैमेज भी करती है। ख़ासकर जो टर्बोचार्ज इंजन है, ये हाई परफॉर्मेंस इंजन है और ये प्लग जो है ये ख़राब करते हैं। कोशिश करें कि एवरी 40,000 किलोमीटर के ऊपर इनकी प्लग की जो कंडीशन है वो लाजमी चेक करें। प्लग जो थे वो इंजन के अंदर डालने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। बहुत ही एहतियात के साथ स्पार्क प्लग जो थे हमने हेड के अंदर रख दिए हैं, क्योंकि अगर इनको हम गहराएंगे या कुछ करेंगे तो प्लग डैमेज भी हो सकता है। स्पार्क प्लग जो थे उनको टाइट करने वाला जो काम था वो हमने स्टार्ट कर दिया है। चारों के चारों जो स्पार्क प्लग हैं उनको फाइनली हेड के अंदर टॉर्क करेंगे और टॉर्क करने के बाद इग्निशन कॉइल वगैरह फिट करेंगे और लास्ट के ऊपर इस गाड़ी को टेस्ट वगैरह करके फिर हम कस्टमर को डिलीवर कर देंगे, ताकि गाड़ी हमारी बिल्कुल 100% डन हो और फिर हम कस्टमर को डिलीवर करें। स्पार्क प्लग जो थे वो हमने टॉर्क करने वाला काम स्टार्ट कर दिया है। मेन प्रॉब्लम जो थी वो सारी की सारी आपकी स्टार्ट ही फ्यूल से होती है। अगर आपकी फ्यूल क्वालिटी अच्छी है तो गाड़ी की परफॉर्मेंस भी अच्छी रहेगी, प्लग भी आपके ख़राब नहीं होंगे और आपका थ्रॉटल बॉडी भी ठीक रहेगी और उसके साथ साथ आपकी एवरेज भी सही रहेगी। अगर फ्यूल क्वालिटी अच्छी नहीं है तो प्लग भी ख़राब होंगे, सारे के सारे मामला जो हैं वो आपके सारे डिस्टर्ब हो जाएंगे। स्पार्क प्लग हमारे फिट हो चुके हैं, अभी उनको फाइनल टॉर्क करने वाला जो काम था वो भी हमने स्टार्ट कर दिया है। सारे के सारे जो प्लग हैं उनको फाइनल टॉर्क किया जा रहा है। टॉर्क करने के बाद फिर इसके साथ इग्निशन कॉइल जो हैं उनको फिट करेंगे। लास्ट के ऊपर फिर इसको टेस्ट ड्राइव करेंगे, टेस्ट ड्राइव करके फिर 100% क्लियर करके हम कस्टमर को डिलीवर करेंगे। स्पार्क प्लग हमारे फाइनल टॉर्क हो चुके हैं। टॉर्क करने के बाद अभी इसकी इग्निशन कॉइल जो है उनको फिट करने वाला जो काम था वो भी हमने स्टार्ट कर दिया। आप देख भी सकते हैं इग्निशन कॉइल को क्लीन करके हमने इंजन के अंदर फिट करने वाला जो काम था वो स्टार्ट कर दिया है। सारे का सारा काम हमारा कंप्लीट हो चुका है, गाड़ी हमारी बिल्कुल डन हो चुकी है। अभी गाड़ी को लेकर चलेंगे टेस्ट ड्राइव के ऊपर। टेस्ट ड्राइव में अगर कोई परफॉर्मेंस में कोई फ़र्क आता है तो कस्टमर को दोबारा से गाइड करेंगे और फिर गाड़ी की कंप्लीट जो ट्यूनिंग वाला काम है वो सारे का सारा करेंगे। कंप्लीट ट्यूनिंग मीन्स जैसे इस गाड़ी के टैपट होते हैं, थ्रॉटल बॉडी होती है। अस्सलाम वालेकुम। तो फाइनली हम गाड़ी को टेस्ट ड्राइव के ऊपर लेके आ चुके हैं। गाड़ी की माइलेज मैंने आपको पहले ही दिखा दी थी, 1 लाख चली हुई है और गाड़ी डी में है। और मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि गाड़ी के अंदर किसी किस्म की कोई नॉकिंग वगैरह नहीं है। गाड़ी की परफॉर्मेंस भी आपने चेक कर ली है और गाड़ी के अंदर किसी किस्म की नॉकिंग वगैरह नहीं है। गाड़ी हमारी बिल्कुल 100% डन हो चुकी है। इसीलिए कहते हैं कि अपनी गाड़ी को होंडा मेंटेन रहें और गाड़ी के जो भी पार्ट और जो भी मेंटेनेंस टाइम पे होने वाली होती है उसको टाइम पे करवाते रहें। अब जो स्पार्क प्लग जो थे वो नॉकिंग कर रहा था इंजन और स्पार्क भी उनका ख़राब था। इस तरह स्पार्क प्लग टूटते हैं और फिर इंजन ख़राब होता है। इसलिए हमने कस्टमर को प्रॉपर गाइड किया। कस्टमर ने कहा कि ठीक है आप चेंज कर दें। प्लग वगैरह चेंज करके गाड़ी हमारी बिल्कुल डन हो चुकी है। अब वापस वर्कशॉप जाके गाड़ी कस्टमर को डिलीवर करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो गाड़ी को हमने टेस्ट ड्राइव किया। टेस्ट ड्राइव करके हमने देखा तो गाड़ी का जो इंजन है वो अच्छा परफॉर्म भी नहीं कर रहा था, उसके साथ साथ इंजन के अंदर नॉकिंग भी काफ़ी ज़्यादा थी। तो गाड़ी को हमने डायग्नोस किया तो पता चला उसके जो स्पार्क प्लग हैं वो बिल्कुल फारिग हो चुके थे, क्योंकि गाड़ी की जो माइलेज है वो भी 1 लाख प्लस थी। इसीलिए जो स्पार्क प्लग थे वो बिल्कुल फारिग हो चुके थे और स्पार्क प्लग जो थे वो मैंने आपको डिटेल में दिखा भी दिए हैं। स्पार्क प्लग हमने न्यू कस्टमर को गाइड किया। कस्टमर ने कहा ठीक है आप न्यू वाले स्पार्क प्लग जो है गाड़ी के अंदर इंस्टॉल कर दें। वो मैंने आपको डिटेल में दिखाया भी है कि कौन से वाले स्पार्क प्लग हमने उसके अंदर डाले हैं। गाड़ी का काम सारे का सारा कंप्लीट करने के बाद गाड़ी को टेस्ट वगैरह करके 100% डन करके हमने गाड़ी कस्टमर को डिलीवर कर दी है। आई होप आज की वीडियो, आज का व्लॉग आपको भी अच्छा लगा होगा। मज़ीद इस तरह की वीडियो की तरफ व्लॉग्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो की तरफ व्लॉग जिससे जल्द आप तक पहुँचते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।